दोस्तों सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले। मैं भारत को भारतीयता की मान्यता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूं, उस काम में लगा हूं। अब अपने छाती में कुछ रोग हैं, जैसे दमा है, अस्थमा है, ब्रोंकियल अस्थमा, बहुत अच्छी दवा है। दालचीनी और शहद खाओ, मिला के 1 चम्मच दालचीनी 1 चम्मच शहद मिला के चाटो, पीछे से गर्म पानी। और एक अच्छी दवा है, गाय मूत्र पी लो, देशी गाय का ताजा मूत्र आधा कप, तो दमा अस्थमा सब ठीक हो। गले की कुछ बीमारी है, जैसे गले में खराश है, गले में सूजन है, गले में दर्द है, एक खराब बीमारी है गले में, टॉन्सिलाइटिस। इसकी बहुत अच्छी दवा है हल्दी। हल्दी पाउडर है, आधा चम्मच मुंह खोल के अंदर डालो और थोड़ी देर मुंह बंद करके बैठो, तो ये हल्दी नीचे आएगी गले में लार के साथ, और ये हल्दी आपको ठीक करेगी, सूजन ठीक करेगी, खराश ठीक करेगी। और टॉन्सिलाइटिस की बीमारी तो 1-2 खुराक में ही ठीक हो जाती है। ऐसी गले से संबंधित एक बीमारी है थायराइडिज्म, हाइपर थायराइडिज्म, थायराइड बढ़ गया। इसकी बहुत अच्छी दवा है, धनिया पत्ते को पीस कर चटनी बनाओ, 1 चम्मच चटनी आधे गिलास गर्म पानी में पियो, महीने 1.5 महीने पी लो, थायराइड बिल्कुल ठीक हो। एलोपैथी में जिस थायराइड को ठीक करने की दवा ही नहीं है, वो धनिया पत्ते से ठीक हो जाती है। ऐसी अच्छी अच्छी चीजें भगवान ने दे रखी है। धनिया पत्ता पीस लो और 1 चम्मच उसकी चटनी आधा गिलास गर्म पानी में मिलाओ, पियो सुबह खाली पेट। कुछ और दवाएं बताता हूं। मान लो हमें सर्दी खांसी बहुत होती है, जुकाम अक्सर होता रहता है, तो सर्दी खांसी जुकाम में बहुत अच्छी दवा है हल्दी। हल्दी का गरम गरम दूध पियो। एक बहुत अच्छी दवा है अदरक। अदरक का रस निकालो, हल्का गरम करके शहद मिला के चाटो सर्दी खांसी में। और एक दवा है पान है ना, पान का रस निकालो, अदरक का रस निकालो, दोनों को बराबर मात्रा में मिला के हल्का गर्म करो और फिर थोड़ा शहद मिला के खाओ, तो ये भी सर्दी खांसी ठीक करता है। और बहुत ज्यादा खांसी हो ना, बहुत खांसते खांसते चेहरा लाल हो जाता हो, तो आप अदरक को भून लो, आग पर भूनो और उसमें थोड़ा हल्दी मिला लो, हल्दी लगा दो उस पर, हल्दी चिपक जाएगी। भुने हुए अदरक पे हल्दी डालोगे, चिपक गई। अब वो हल्दी वाला अदरक मुंह में रखो, मुंह में रखते ही खांसी ठीक करता है। 2-3 मिनट आपने चूसा तो वूफिंग कफ जो है ना, बहुत आराम कर देता है। इतनी बढ़िया दवाएं हमारे पास है। और एक अच्छी दवा की, अनार का रस गर्म करके पियो, बहुत जल्दी खांसी ठीक होती है। दोस्तों सबसे पहले तो चैनल सब्सक्राइब करें, फिर लाइक, कमेंट और शेयर करें। और हाँ, हमारा एंड्रॉयड ऐप डाउनलोड करना ना भूलें।